हेलो स्टूडेंट, सरकारी जॉब हॉट स्पॉट यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज हम लोग देखेंगे एज से संबंधित क्वेश्चन। आज है ये सेकंड पार्ट है। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। दो व्यक्तियों का आयु का अनुपात 4:7 है, ठीक है। उनमें एक की आयु दूसरे की अपेक्षा 30 वर्ष अधिक है। उनकी आयु का योगफल क्या होगा? आप ये बताइए कि रेशियो में आयु का योगफल क्या होगा। तब बोलिएगा 4 और 7 को जब जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 11 हो जाएगा, ठीक है। हमसे यहाँ क्या पूछ रहा है, आयु का योगफल पूछ रहा है। तब ये देखिए कि 4 और 7 को जोड़ने पे 11 हो रहा है, तो कौन सा ऑप्शन 11 से कट रहा है? तो एक ऑप्शन 1 ही जो है 11 से आपका क्या हो रहा है, कट रहा है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन। ए और बी की वर्तमान आयु क्रमशः 5:6 है। 7 वर्ष के बाद यह अनुपात क्या हो जाएगी, 6:7 हो जाता है। तो ए की वर्तमान आयु कितने वर्ष की है, ये बताइए। ए की वर्तमान किससे कटेगी? तो बोलिएगा 5 से कटेगा। आज 7 वर्ष के बाद ए किससे कटेगा था, 7 वर्ष किससे कटेगा, तो 6 से कटेगा। तो हम देखते हैं कि वर्तमान 5 से कटेगा। यहाँ जो ऑप्शन किसका है, वर्तमान का है। तो कौन कौन सा ऑप्शन 5 से कट रहा है? तो हम देख रहे हैं ऑप्शन 1 जो है 5 से कट रहा है, एक ऑप्शन 4 भी क्या हो रहा है, 5 से कट रहा है। तो अब अगला कथन देखते हैं। अगला कथन में क्या बोल रहा है कि 7 वर्ष के बाद यह किससे कटेगी, तो 6 से कटेगी। हम देखते हैं कि 30 में 7 जोड़ते हैं तो क्या होता है, 37 होता है, जो कि ये 7 से नहीं कटता है, ठीक है। लेकिन 35 में 7 जोड़ते हैं तो ये क्या होता है, 42 होता है, जो कि ये 7 से कट रहा है। तो आपका आंसर कौन हो जाएगा, 1 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन। ए और बी की वर्तमान आयु 3:4 के अनुपात में है। 10 वर्ष पहले यह अनुपात क्या हो जाएगी, 4:7 था, ठीक है, 4:7 था। ए और बी की वर्तमान आयु क्रमशः कितनी है? अच्छा, आप ये बताइए कि वर्तमान में ए और बी का अनुपात क्या रहेगा, 3:4। लेकिन 10 वर्ष पहले जाएंगे तब इनका अनुपात क्या हो जाएगा, 4:7 हो जाएगा। तो आप ये देखिए कि जो मेरा ऑप्शन दिया हुआ है ये किसका दिया हुआ है, वर्तमान आयु का ही दिया हुआ है। तो आप ये देखिए कि ए और बी का वर्तमान आयु कौन सा ऑप्शन में 3:4 है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ भी 6×3 = 18, 6×4 = 24, यहाँ भी 8×3 = 24 और 8×4 = 32। तो सारा का सारा ऑप्शन क्या हो रहा है, 3:4 में हो रहा है। तो हम अगला कथन भी आते हैं। अगला कथन क्या बोलता है कि 10 वर्ष पहले यह अनुपात 4:7 है। इसका मतलब ये है कि अगर दोनों में अगर हम 10 घटा दें तो ये रेशियो क्या हो जाएगी, 4:7 हो जाएगी। तो अगर पहला ऑप्शन उठाते हैं 18 और 24 को, तो 18 में जब आप 10 घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा, ठीक है। और 24 में जब आप 10 घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, 14 हो जाएगा। और जब इसको आप काटिएगा तो 2 से कटेगा, 2 4 = 8 और 2 7 = 14, कट जाएगा। तो अब यहाँ पे क्या रेशियो हो जा रहा है, 4:7 हो जा रहा है। और कोई भी ऑप्शन आप चेक कीजिएगा तो 10 वर्ष घटाने पर 4:7 आपका नहीं आएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, 18 वर्ष और 24 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन। 18 वर्ष पहले ए और बी के उम्र का अनुपात क्या है, 8:13 था। उनकी उम्र की वर्तमान अनुपात 5:7 है। तो ए की वर्तमान उम्र कितनी है? आप ये बताइए कि ए की वर्तमान उम्र रेशियो में कितनी है। तो आप बोलिएगा कि 5 है। कितनी है, 5 है। इसका मतलब है एक जब भी कटेगा तो किससे कटेगा, 5 से। लेकिन ऑप्शन में देखा जा रहा है कि ऑप्शन 1, ऑप्शन 3, ऑप्शन 2 और ऑप्शन 4 सारा का सारा ऑप्शन क्या हो रहा है, 5 से कट रहा है। लेकिन आप एक चीज़ और नोटिस कीजिए, अगर आप पीछे के कथन में जाते हैं तो देख रहे हैं कि 18 वर्ष पहले ए कितना है, 8 से कटेगा, ठीक है। 18 वर्ष पहले ए का जो अनुपात है क्या है, 8 है। मतलब 18 वर्ष घटाएंगे ए में तो किससे कटना चाहिए, 8 से कटना चाहिए। तो देखते हैं 18 वर्ष घटाने पे कौन सा ऑप्शन में 18 वर्ष घटाने पे वो 8 से कट रहा है। अगर 60 में 18 घटाएंगे, 60 में 18 घटाएंगे तो क्या होगा, 42 होगा, जो कि 8 से कटेगा, बिल्कुल नहीं कटेगा, ठीक है। अगर 70 में 18 घटाएंगे तो क्या होगा आपका 70 में 18 घटाइएगा तो क्या हो जाएगा आपका 52 हो जाएगा। 52 और 18 कितना होता है, 70 होता है। क्या ये 8 से कट रहा है, तो बिल्कुल नहीं कट रहा। अगर 50 में 18 घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, 32 हो जाएगा। और क्या 32 8 से कटता है, तो बिल्कुल कटता है। ये एक ऑप्शन बचा, इसको भी देख लेते हैं। अगर 40 में आप 18 घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, 22 हो जाएगा। क्या 22 8 से कटता है, तो नहीं कटता है। तब एक ऑप्शन थर्ड ही एक ऐसा ऑप्शन है, ऑप्शन थर्ड ही एक ऐसा ऑप्शन है जहाँ 18 घटाने पर क्या हो रहा है, 8 से कट रहा था। आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट। एक पिता तथा पुत्र की वर्तमान आयु का योगफल 100 वर्ष है। कितना वर्ष है, 100 वर्ष है। 5 वर्ष पहले उनकी आयु क्या है, 2:1 है। तो 10 वर्ष बाद पिता तथा पुत्र की आयु का अनुपात क्या होगा? ऐसे क्वेश्चन आपका पहला पार्ट में बताया गया, फिर भी ऐसे आप देख लीजिए, ठीक है।
तो 10 वर्ष के बाद पिता पुत्र की आयु का अनुपात पूछ रहा है। ये बताइए कि पिता पुत्र का वर्तमान कितना है, 100 वर्ष है। तो 10 वर्ष के बाद क्या होगा, तो 10 वर्ष पिता में बढ़ेगा और 10 वर्ष पुत्र में बढ़ेगा। तो टोटल कितना हो जाएगा, 10 10 20। इस प्रकार 100 + 20 कितना हो जाएगा, 120। इसका मतलब है कि 10 वर्ष के बाद पिता पुत्र जो है कितना हो जाएंगे, 120 होगा। और रेशियो जो भी होगा 10 वर्ष के बाद वो किसको काटेगा, 120 को काटेगा। तो अब देख रहे हैं 5 और 3 8, क्या 120 को काटता है, तो बिल्कुल काटता है। 10 7 17 काट रहा है 120 को, नहीं काट रहा। 4 3 7 क्या 120 को काट रहा है, बिल्कुल नहीं काट रहा। और 3 और 5 8 काट रहा है, तो काट रहा है। तो देख रहे हैं एक ऑप्शन 1 एक ऑप्शन 4 दोनों क्या हो रहा है, 120 को काट रहा है। लेकिन आप ये भी नोटिस कीजिए हमसे पिता पुत्र पूछ रहा है, मतलब पिता हमेशा बड़ा होगा पुत्र से। तो आप देख रहे हैं पहला ऑप्शन में पिता क्या है, पुत्र से बड़ा है। ऑप्शन ये 5 है, ये 3 है। 3 क्या है, 5 से आपका 5 क्या है, 3 से बड़ा है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। 5:3 हो जाएगा। नेक्स्ट, राहुल तथा रश्मि की वर्तमान आयु का अनुपात क्या है, 2:1 है। ठीक है, 30 वर्ष के बाद उनकी आयु का अनुपात क्या है, 7:6 होगा। तो राहुल की वर्तमान आयु कितनी है, ये बताइए कि राहुल वर्तमान किससे कटेगा, तो बोलिएगा 2 से कटेगा। लेकिन 30 वर्ष के बाद 30 वर्ष ऐड करने पर राहुल किससे कटेगा, 7 से कटेगा। ठीक है, आप ये बताइए राहुल अभी वर्तमान में 2 से कट रहा है, जैसे कि ऑप्शन में रेशियो में दिया हुआ है। तो देखें 2 से कौन कौन सा ऑप्शन कट रहा है, तो पहला, तीसरा, दूसरा और चौथा, चारों का चारों ऑप्शन क्या हो रहा है, 2 से कट रहा है। लेकिन ये बताइए राहुल में जैसे ही मैं 30 जोड़ूंगा, क्या जोड़ूंगा, 30 जोड़ूंगा, तो किससे कटेगा, 7 से कटेगा। तो देखते हैं 30 जोड़ने पर। ठीक है, अगर 6 में 30 जोड़िएगा तो क्या होगा, 36 होगा। क्या ये 7 से कटेगा, तो बिल्कुल नहीं कटेगा। ठीक है, क्या 10 में आप 30 जोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, 40 होगा। अब 40 का 7 से कटेगा, बिल्कुल नहीं कटेगा। ठीक है, अब 12 में 30 जोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, जब 12 और 30 जोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, 42 होगा। क्या ये 7 से कटेगा, तो बिल्कुल कटेगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। ठीक है, फोर्थ भी नहीं होगा आपका, क्योंकि 20 में जब आप 30 जोड़ते हैं तो 50 होता है, जो कि 7 से नहीं कट रहा है। तो एक ऑप्शन थर्ड ही एक ऑप्शन है जो कि 30 वर्ष जोड़ने पर क्या हो रहा है, 7 से कट रहा है। नेक्स्ट, 4 वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात क्या है, 2:3 था। ठीक है, 4 वर्ष बाद यह अनुपात क्या हो गई, 5:7 हो जाएगा। तो उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। ये बताइए 4 वर्ष पहले ए और बी किससे कटेगा, 2:3 में। लेकिन मेरा जो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है किसका दिया हुआ है, वर्तमान का। तो अगर दोनों में 4 वर्ष पहले, अर्थात इसका मतलब है कि वर्तमान में 4 घटा देंगे तो वो उनका अनुपात क्या हो जाएगा, 2:3 हो जाएगा। तो देखते हैं अगर 36 में 4 घटाते हैं पहला ऑप्शन में तो क्या हो जाएगा, आपका 32 हो जाएगा। और 40 में जब 4 घटाते हैं तो क्या हो जाएगा, 36 हो जाएगा। क्या ये कभी 2:3 में आएगा, कभी नहीं आएगा। ठीक है, ऑप्शन थर्ड उठा के देखते हैं। जब 40 में आप 4 घटाइएगा तो क्या होगा, 36 हो जाएगा। और जब 56 में 4 घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, 52 हो जाएगा। ये भी आपका 2:3 में नहीं हो रहा। लास्ट ऑप्शन उठा के देखते हैं। जब 36 में 4 घटाइएगा तो 32 हो जाएगा। ठीक है, और जब 52 में 4 घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, 48 हो जाएगा। लास्ट ऑप्शन से देख रहे हैं। ठीक है, अब जब 32 48 को काटिएगा तो 16 दूनी 32 और 16 तिया 48। तो हम देख रहे हैं कि जो यहाँ पर रेशियो हो जा रहा है क्या हो रहा है, 2:3। तो यहाँ भी देख रहे हैं कि 4 वर्ष पहले का रेशियो क्या है, 2:3 है। एक ऑप्शन 4 ही का ऑप्शन है जहाँ पे 4 वर्ष घटाने पर क्या हो रहा है, वो 2:3 के अनुपात में हो रहा है। ये क्वेश्चन देखिए, 7 वर्ष पहले ए तथा बी की आयु क्या है, 4:5 के अनुपात में थी, तथा 7 वर्ष के बाद वे किस अनुपात में होगी, 5:6 के अनुपात में होगी। तो बी की वर्तमान आयु क्या है, ये बताइए। हमसे पूछा बी की वर्तमान आयु, लेकिन कहीं पे भी रेशियो में बी का वर्तमान का अनुपात नहीं दिया हुआ है। एक जगह बी का आपका एक जगह बी क्या दिया हुआ, 7 वर्ष पहले का दिया हुआ, एक जगह क्या दिया हुआ, 7 वर्ष बाद का। तो ये बताइए 7 वर्ष पहले बी किससे कटेगा, था बोलिएगा किससे कटेगा, 5 से कटेगा। किससे कटेगा, 5 से आपका कटेगा। ठीक है, और 7 वर्ष के बाद बी से किससे कटेगा, 7 वर्ष बाद किससे कटेगा, 6 से कटेगा। तो देखते हैं कि 7 वर्ष घटाने पे कौन सा 5 से कट रहा है। अगर वो भी स्टेटमेंट 2 को मैच करेगा तो फिर अगला स्टेटमेंट को मैच कराएंगे। ठीक है, तो पहले हम 7 वर्ष घटा के देखते हैं और देखते हैं कौन सा ऑप्शन 5 से कट रहा है। क्या 56 में 7 घटाने से 5 से कटेगा, तो बिल्कुल नहीं कटेगा। 63 में 7 घटाइएगा तो 5 से कटेगा, बिल्कुल नहीं कटेगा। 70 में 7 घटाइएगा तो 63 होगा, वो भी 5 से नहीं कटेगा। लेकिन 77 में आप 7 घटाते हैं तो आपका क्या होता है, 70 होता है, जो कि 5 से आपका कट रहा है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। ये क्वेश्चन आप बेसिक बनाइए, ट्रिक बनाइए, आपको 1 से 2 मिनट नहीं लगना है। लेकिन ऑप्शन से बना रहा है तो मात्र आपका 5 से 10 सेकंड में क्या होगा, बन जाएगा। कि हमें किसी से ये 4:5 5:6 7 वर्ष पहले 7 वर्ष बाद ये सबसे मतलब नहीं है। ठीक है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो संबंधी कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप क्या करें, अपने प्रॉब्लम को शेयर करें, उसका आपका सोल्यूशन दिया जाएगा। धन्यवाद।